आपने ट्रेन को धक्का देने वाले वीडियो का ये पार्ट तो देखा होगा, पर आपने ये पार्ट नहीं देखा। पर इस पूरे सिनेरियो का असली रीजन ये था कि बिहार के लखीसराय के क्योल जंक्शन पे इंजन और बॉगीज में आग लग गई। बाकी बॉगीज में आग ना फैले इसलिए लोगों ने बाकी बॉगी को धक्का देके जलते हुए इंजन से अलग कर दिया।